शाहरुख भाई आपका फ़ोन आया है। कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। हेलो शाहरुख भाई, आपके चाहने वाले आपको फ़ोन किए हैं। किसी को आपसे अर्जेंट बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो ओनली 1 मिनट का समय निकालिए और बात कर लीजिए। शाहरुख भाई, आप कहाँ पर बिज़ी हो? आपको कब से कोई फ़ोन कर रहा है? सो कृपया करके उनका फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। हेलो शाहरुख भाई, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।